आज ये हमारे पास i10 आई हुई थी ऑटोमेटिक, ठीक है। इसमें देख सकते हैं ये जो है गाड़ी स्टार्ट करता हूँ मैं, ये गाड़ी स्टार्ट किया तो ये मिसिंग है गाड़ी। आरपीएम देखो आप, ये देखो पूरा मिसिंग कर रहा है। और रेस देने पे देखो मिस फायर कर रही है, ठीक है। रेस देने पे मिस फायर कर रही है। और स्कैन किया तो इसका जो है ये फॉल्ट बन रहा है, ये फॉल्ट बन रहा है P0265 सिलेंडर 2 इंजेक्टर करंट हाई, ठीक है। अभी इसमें हमने वायरिंग चेक किया तो वायरिंग का फॉल्ट नहीं था। अभी दूसरा ECM लाया, ये देखो दूसरा ECM है हमारे पास। अभी इसको लगाते हैं। ECM की लोकेशन जो है इधर पे है, इसको लगाता हूँ ECM, तब आपको दिखाता हूँ। ये देखो इसका ECM ये है, हमने अपना ECM लगा दिया। अभी गाड़ी स्टार्ट करता हूँ तो हमारी माल फंक्शन की लाइट चली गई और गाड़ी मिसिंग भी नहीं कर रही है, ठीक है। और फॉल्ट जो है हमारा, फॉल्ट जो है वो भी नो DTC हो गया, ठीक है। इसका वायरिंग रिलेटेड भी फॉल्ट हो सकता है, लेकिन हमारे केस में जो है इसका ECM खराब था। आप भी ऐसे कुछ पता लगा सकते हो, ठीक है। थैंक यू।